जय हिंद फ्रेंड, मैं आपका भाई सतेंद्र सिंह एसएस पोल्ट्री टेक चैनल के माध्यम से। आज जो टेम्परेचर है, गर्मी बहुत हार्ड है और लू भी चल रहा है। आज अंदर जो फार्म के अंदर टेम्परेचर दिखा रहा है मीटर में, वो दिखा रहा है 38 डिग्री से ऊपर। लेकिन दोस्तों, हमने आपको बोरी के पर्दे लगाने के लिए इसीलिए कहा था। यदि आपके पास फोकर की व्यवस्था नहीं है तो ये बोरी के पर्दे इतना अच्छा काम करता है, क्या बताऊं। जब ये बोरी के पर्दे पे हमने पानी शुरू किया तो डायरेक्ट टेम्परेचर जो है 38 से 34 डिग्री पे आ गया और हमारी जो मुर्गी है बिल्कुल रिलैक्स हो गई। तो इस बोरी के पर्दे लगाने के फ़ायदे आपने देख लिया। इस वीडियो में इतनी ही जानकारी। धन्यवाद और नमस्कार।